types of statements in C language. How many types of statements are available? First of all, what is the use of statements? Statement is nothing but it is a single smallest unit which is a part of our program separated by semicolon or separated by lines. As we know, definition of programs. Definition of program is a collection of related statements. Program is a collection of related statements. What do you mean by collection? Collection means in our program we are using different types of statements like a conditional statements, control switching statements, iterative statement, function calling statement, assignment statement, like that. Mainly dekha jaye to statement three category mein divide hue hain: pre-processing statements, declarative statements and executable statements. इसे initially अगर बात करें division of statements, statements are generally divided based on various stages for completing C program. As we know, after creating source code or after writing source code, we are performing first of all pre-processing phase, processed or performed before compilations. Next step is compilation. After compilation, we are executing our program. Next step is considered as execution stage, like that. Means किसी भी program के respect में different types के stage perform होंगे after creating source code. Next step is pre-processing, compilation, executions. We are discussing in details about pre-processing during separate concept called as pre-processors in C or directives. Based on three main stages, statements are divided into three categories. First of all, pre-processing statement, declarative statements and executable statements. Pre-processing statements are processed by pre-processor during pre-processing phase. Similarly, declarative statements are instructions to the compiler only, or declarative statements are processed during compilations. Pre-processing statements are processed during pre-processing phase and declarative statements are processed during compilation phase. Same as executable statements are processed during execution by the operating system. Declarative statements को process करने के लिए responsible कौन है? Compiler. Similarly, executable statements को process करने के लिए responsible कौन होगा? Always operating systems. First one, pre-processing statements. How to identify different types of statements during C program or inside source code? Here we don't want to discussing in details all kind of statement. Simply we are introducing how to interpreting which statements comes under which category, nothing else. We are discussing their working during next video, next classes of C. In that case, pre-processing. Throughout C program, अगर कोई भी statement hash symbol से start होता है, then इस statement को consider करेंगे as a pre-processing statement. Any statement starts with hash symbol known as pre-processing statements. Next one, as we know, declarative statements or executable statements are terminated होते हैं by using semicolon, but pre-processing statement doesn't require any semicolon for separation purpose. It is simply separated by using line. At a single line, only single pre-processing statement write karna possible, like has include stdio.h, has include conio.h, like that. It is separated by using simply line. इस सिंगल लाइन के अंदर ओनली सिंगल स्टेटमेंट राइट करना पॉसिबल हो. सपोज दैट अगर सेम लाइन के अंदर राइट किया, लाइक हैज डिफाइन अनदर स्टेटमेंट, हैज डिफाइन पाई 3.4 समथिंग, और अगेन वी वांट टू इंक्लूडिंग अनदर डिफरेंट हेडर फाइल्स लाइक conio.h, string.h, alloc.h, हैज इंक्लूड conio.h. कंप्लीटली रॉन्ग, बिकॉज सिंगल स्टेटमेंट, सिंगल लाइन के अंदर ओनली सिंगल स्टेटमेंट राइट करना पॉसिबल हो विद रिस्पेक्ट टू प्री प्रोसेसिंग.
डिक्लेरेटिव स्टेटमेंट्स और एग्जीक्यूटिव स्टेटमेंट सिंगल लाइन के अंदर भी राइट करना पॉसिबल है, मल्टीपल लाइन के अंदर भी राइट करना पॉसिबल है, सिंगल लाइन के अंदर एक से ज़्यादा डिक्लेरेटिव और एग्जीक्यूटिव स्टेटमेंट्स प्रोवाइड करना पॉसिबल है, लेकिन प्री प्रोसेसिंग स्टेटमेंट्स के केस में बात करें ओनली सिंगल लाइन के अंदर ओनली सिंगल स्टेटमेंट राइट करना पॉसिबल है बिकॉज इट इज सेपरेटेड बाई लाइन, बिकॉज इट इज सेपरेटेड बाई लाइन लाइक हैश इंक्लूड conio dot s. Similarly, you want to declaring some symbolic constant like a hash define pi 3.14. Already we are discussing here, we don't want to discussing their meanings, we want to discussing how to identify different types of statements. Every pre-processing statement separated by lines. Within a line, only single statement is allowed. It starts with hash symbol. This is the identification rules for pre-processing statements. It is processed by pre-processor software or special kind of software. Next one, declarative statements. Declarative statement is nothing but it is simply information to the compiler about user provided or user created some identifier. Suppose that अगर आपने programs के अंदर किसी भी type का कोई भी identifier create किया है, identifier कोई special case नहीं है, जब भी आप C program create करोगे तो C programs के अंदर कुछ words use करेंगे, some words, इसलिए two types के words possible होंगे, either predefined words और reserved words. Reserved words is nothing but it is a keyword. और सम यूजर डिफाइंड वर्ड्स इज नथिंग बट लाइक सपोज दैट जब भी आप कोई वेरिएबल क्रिएट करो तो वेरिएबल्स के केसेस में वेरिएबल नेम एनी वेरिएबल नेम प्रोवाइड करना पॉसिबल है, सेम एज फंक्शंस के केसेस में एनी फंक्शन नेम प्रोवाइड करना पॉसिबल है, सेम एज स्ट्रक्चर यूनियन डिक्लेरेशंस डिफरेंट टाइप्स के डिक्लेरेशन. जब भी आप यूजर स्पेसिफिक सेल्फ एंटिटी क्रिएट करोगे इस केस में खुद से नेम डिसाइड करेंगे, देन यूजर डिफाइंड नेम्स को नेम दिया जाएगा एज अ आइडेंटिफायर. Identify generally words, identifiers. Reserve words is considered as keywords which is well known to the compiler, and user specific word is known as identifier. Identifier के केस में consider किसको करेंगे, variable names like variable name, function names, structure names, union names we are declaring here, variable, function name, structure, union or यूनियंस लाइक दैट. जनरली अगर आप किसी भी टाइप का कोई आइडेंटिफायर क्रिएट करते हो लाइक वी आर राइटिंग सम आइडेंटिफायर लाइक ई एम पी समथिंग एम्प्लॉय, देन हाउ टू से हाउ टू आइडेंटिफाई कंपाइलर अबाउट एम्प्लॉय मीन्स एम्प्लॉय मे बी वेरिएबल नेम्स मे बी फंक्शन नेम मे बी स्ट्रक्चर नेम्स. एंड अगर इस पर्टिकुलर यूजर स्पेसिफिक आइडेंटिफायर के रिस्पेक्ट में अगर कंपाइलर्स के लिए इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करना है देन कंपाइलर के लिए किसी भी यूजर डिफाइंड वर्ड्स का इन्फॉर्मेशन सप्लाई करेंगे विद द हेल्प ऑफ डिक्लेरेशंस. डिक्लेरेशन इज नथिंग बट इट इज कंप्लीट इन्फॉर्मेशन अबाउट यूजर क्रिएटेड आइडेंटिफायर टू द कंपाइलर. मीन्स कंपाइलर्स के लिए प्रीडिफाइंड कीवर्ड्स का मीनिंग तो ऑलरेडी फिक्स्ड है, लेकिन अगर आप कुछ अगर किसी भी टाइप का वर्ड खुद से क्रिएट करते हो सेल्फ क्रिएट करते हो यानी इस पर्टिकुलर नेम को कंसीडर करेंगे एज आइडेंटिफायर, लेकिन कंपाइलर जब इस प्रोसेस को या ड्यूरिंग एग्जीक्यूशन जब ये थिंग्स प्रोसेस होगा देन आइडेंटिफाई कैसे होगा, इसका टाइप वेरिएबल नेम है या स्ट्रक्चर नेम है या फंक्शन नेम है. रिस्पेक्ट टू प्रोवाइडिंग इन्फॉर्मेशन अबाउट एम्प्लॉय यू मस्ट प्रोवाइड इट्स डिक्लेरेशंस. सपोज दैट फॉर एग्जाम्पल अगर इस केस में राइट किया लाइक सम डेटा टाइप लाइक दैट, देन जैसे मैंने इस केस में डेटा टाइप प्रोवाइड किया देन कंप्लीट थिंग्स को या कंप्लीट स्टेटमेंट्स को नेम देंगे एज अ डिक्लेरेटिव स्टेटमेंट बिकॉज हेयर वी हैव कंप्लीट इन्फॉर्मेशन अबाउट एम्प्लॉय और ई एम पी. ई एम पी इज अ वेरिएबल नेम विच कैन स्टोर्स इंटीजर टाइप्स ऑफ कंटेंट्स. इट इज रिक्वायर्ड्स 2 बाइट्स ड्यूरिंग एग्जीक्यूशंस लाइक दैट. इस प्रीवियस केस में सिंपली जब मैंने एम्प्लॉय मेंशन किया था कंपाइलर के पास किसी भी टाइप का कोई इन्फॉर्मेशन नहीं था मीन्स इसके अकॉर्डिंग किस टाइप का बिहेवियर रिप्रेजेंट करना. जैसे ही डिक्लेरेशन प्रोवाइड किया देन कंपाइलर इस केस में श्योर है एम्प्लॉय इज अ वेरिएबल नेम्स इट विल टेक्स 2 बाइट्स लाइक दैट सेम एज इन नेक्स्ट केस. द सेम वर्ड के केसेस में यूज करते हैं लाइक एम्प्लॉय विद पैरेंथेसिस लाइक दैट विद डेटा टाइप रिटर्न टाइप
or some instructions, or doesn't providing any instructions, simply create terminated by semicolon. It is a syntax of function declaration. Means is declarations ke base par compiler ke liye identify karna possible hai. Is current case mein employee kya hai, variable name or function name, function name. Theek hai, identify kiske base par, just following rules of the declaration, nothing else. Similarly, par when we write some declaration as like that, we want to create in some user defined data type. We are discussing details in later classes, struct emp. Then inside that we are declaring some variables, integer id and character, name of the employee, some size 20, same as integer salary of the employee, like that. Means same previous case mein first time employee itself kya tha variable name, second time employee itself kya tha function name, is particular case mein employee kya like a structure name. Means sabhi cases mein things or user defined name same user, लेकिन अगर directly compiler के लिए user particular name supply करो, then compiler और user के लिए interpret करना possible नहीं, employee का currently meaning क्या है. Declarations के base पर इस particular identifier के respect में compiler के लिए complete information send करना possible है. Keywords के cases में बात करें तो keywords के cases में कभी कोई information supply करनी need नहीं, because it is already reserved words और it is well known to the compilers. But यूजर डिफाइंड आइडेंटिफायर के रिस्पेक्ट में कंपाइलर के पास कभी भी कोई इंफॉर्मेशन नहीं होता, इसलिए एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन सप्लाई करने के लिए फॉलो क्या करेंगे, सम डिक्लेरेटिव स्टेटमेंट, वी मस्ट प्रोवाइड डिक्लेरेशंस. बट डिक्लेरेशन के रिस्पेक्ट में बात करें, जब भी आप किसी भी प्रोग्राम को राइट कर दो, किसी भी प्रोग्राम के अंदर थ्री टाइप्स के स्टेटमेंट्स पॉसिबल थे, लाइक सम प्रोग्राम ए डॉट सी, प्री प्रोसेसिंग स्टेटमेंट, डिक्लेरेटिव स्टेटमेंट और एग्जीक्यूटिव स्टेटमेंट. Here we are writing some two types of statement, declarative statements plus executable statement in our programs. For example, अगर आप किसी भी particular program के respect में बात करें, इस केस मैंने एक program create किया like a dot c. इस program में two types के statements provide किए हैं, declarative statement और executable statements. Then as we know, programs के लिए या ऑपरेटिंग सिस्टम प्रोसेसर्स के लिए, प्रोसेसर और सीपीयू के लिए कभी भी हाई लेवल इंस्ट्रक्शंस डायरेक्टली एग्जीक्यूट करना पॉसिबल नहीं. प्रोसेसर के रिस्पेक्ट में सबसे पहले परफॉर्म क्या हुआ, कंपाइलेशन प्रोसेस. कंपाइलेशन कंपाइल जैसे इस केस में कंपाइलेशन परफॉर्म होता है, कंपाइलर प्रोवाइड क्या करेगा, एग्जीक्यूटेबल कोड इन द फॉर्म ऑफ exe और obj फाइल्स. देन कंपाइलेशन मीनिंग क्या, कंपाइलेशन इज अ प्रोसेस ऑफ ट्रांसलेटिंग सोर्स कोड इनटू इक्विवेलेंट मशीन कोड. जब कंपाइलेशन प्रोसेस परफॉर्म होता है, मशीन कोड ओनली एग्जीक्यूटेबल स्टेटमेंट्स के लिए क्रिएट होगा, मशीन कोड इज नेवर क्रिएटेड फॉर डिक्लेरेशंस. मशीन कोड आल्सो नोन एज ऑब्जेक्ट कोड इन सी. मीन्स जब भी ऑब्जेक्ट कोड जनरेट होगा, मशीन कोड जनरेट होगा, मशीन कोड जनरेट किसके लिए हो रहा है, ओनली फॉर एग्जीक्यूटेबल स्टेटमेंट्स. मशीन कोड नेवर जनरेटेड फॉर declarative statement, because declarations are only simply information to the compiler during compilation phase. Declaration never required during executions, therefore machine code or object code never created for declarations. Executable code created only for executable statements, only for executable statement, most important things. Next one, third one, what is mean by executable statements. Program ke execution ke respect mein baat kar rahe hain, execution is a responsibility of operating system. Operating system ke case mein only executable instructions required, not a declarative statements. Executable statement is simply actual logics of our programs और विच आर यूज टू सॉल्व एनी प्रॉब्लम्स. मीन्स जब किसी प्रोग्राम्स को या प्रॉब्लम को सॉल्व करने के रिस्पेक्ट में एक्चुअल कोड राइट करने से एक्चुअल कोड को कंसिडर किया जाएगा एज अ एग्जीक्यूटेबल स्टेटमेंट्स. एग्जीक्यूटेबल स्टेटमेंट्स कैटेगरी वाइज और बेस्ड ऑन टाइप्स ऑफ डिफरेंट डिफरेंट ऑपरेशंस अगेन सिक्स डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज में डिवाइड किए. फर्स्ट वन, इनपुट आउटपुट स्टेटमेंट, असाइनमेंट स्टेटमेंट, कंडीशनल स्टेटमेंट, लूपिंग स्टेटमेंट्स, कंट्रोल स्विचिंग स्टेटमेंट और फंक्शन कॉलिंग स्टेटमेंट. फर्स्ट ऑफ ऑल इनपुट आउटपुट स्टेटमेंट्स,
सपोज दैट किसी भी स्टेटमेंट्स के थ्रू लाइक दिस इज आवर प्रोग्राम मॉनिटर एंड कीबोर्ड, अगर कीबोर्ड से किसी भी टाइप का इनपुट रीड करना, अगर किसी भी स्टेटमेंट्स के थ्रू कीबोर्ड के थ्रू इनपुट रीड करना पॉसिबल हुआ देन पर्टिकुलर स्टेटमेंट को कंसिडर किया जाएगा एज अ इनपुट स्टेटमेंट। इनपुट और आउटपुट स्टेटमेंट जनरली प्रीडिफाइंड फंक्शंस के फॉर्म में अवेलेबल होंगे, लाइक डेटा को रीड करने के लिए यूज क्या करेंगे स्कैन ऐप और गेट्स, मल्टीपल फंक्शंस अवेलेबल हैं। इन डिफरेंट डिफरेंट फंक्शंस के थ्रू इनपुट रीड करना पॉसिबल है, अगर इस टाइप का कोई फंक्शन कॉल होता है इस पर्टिकुलर फंक्शन कॉलिंग स्टेटमेंट को नाम दिया जाएगा जाए इनपुट स्टेटमेंट। सिमिलरली अगर किसी भी स्टेटमेंट और प्रीडिफाइंड फंक्शंस के थ्रू मैसेज डिस्प्लोर है या आउटपुट डिस्प्लोर है लाइक अ प्रिंट ऐप पोट्स एंड पुट केयर लाइक दैट, अगर किसी भी स्टेटमेंट के थ्रू आउटपुट डिस्प्ले करना पॉसिबल है इस पर्टिकुलर स्टेटमेंट को कंसिडर करेंगे एज अ आउटपुट स्टेटमेंट। नेक्स्ट वन असाइनमेंट स्टेटमेंट, अगर किसी भी टाइप के एक्सप्रेशंस का रिजल्ट स्टोर कराना है, रिजल्ट्स को स्टोर कराने के लिए एवरी टाइम यूज करेंगे असाइनमेंट ऑपरेटर। सिंपली अगर किसी भी स्टेटमेंट के अंदर असाइनमेंट ऑपरेटर और इक्वल ऑपरेटर इन्वॉल्व हुआ देन इस पर्टिकुलर स्टेटमेंट को कंसिडर करेंगे एज अ असाइनमेंट स्टेटमेंट। असाइनमेंट स्टेटमेंट की इसमें राइट किया लैपटॉप एंड मस्ट बी सम वेरिएबल्स और मे बी सम वैल्यू लाइक अ 5, 10 लाइक दैट और मे बी सम एक्सप्रेशंस लाइक अ 5 + 2 प्लस सम एन अदर वैल्यू लाइक अ वाई लाइक दैट। अगर किसी भी एक्सप्रेशंस के रिस्पेक्ट में बात करें एक्सप्रेशंस के रिजल्ट्स को स्टोर कराने के लिए भी अगेन क्या रिक्वायर्ड हुआ सम ऑपरेटर कॉल्ड एज असाइनमेंट ऑपरेटर। अगर किसी भी स्टेटमेंट में असाइनमेंट ऑपरेटर इन्वॉल्व हुआ देन इस पर्टिकुलर स्टेटमेंट को कंसिडर करें एज असाइनमेंट स्टेटमेंट्स। जनरली इनको यूज करने का पर्पज क्या है, अगर किसी भी टाइप के वेरिएबल्स में वैल्यू स्टोर कराना है फॉर इनपुट और ऑपरेशनल पर्पज या फिर किसी भी एक्सप्रेशन का रिजल्ट असाइन कराना है लाइक वी आर कैलकुलेटिंग एरिया ऑफ द सर्कल, तो सर्कल का एरिया कैलकुलेट करने के लिए फॉर्मूला एक्सप्रेशन राइट करें लाइक 3.14 मल्टीप्लाई बाई रेडियस मीन्स आर स्क्वेयर आर मल्टीप्लाई बाई आर। फर्स्ट ऑफ ऑल जैसे ही एक्सप्रेशन एग्जीक्यूट हुआ तो एक्सप्रेशन का रिजल्ट जनरेट हुआ, इससे जनरेट किया हुआ सम रिजल्ट्स और वैल्यू इन द फॉर्म ऑफ वैल्यू, देन इस वैल्यू को अगेन ऑपरेशनल पर्पज से डिस्प्ले करने के पॉइंट ऑफ व्यू से स्टोर करा अगेन इन द फॉर्म ऑफ सम वेरिएबल्स बाय यूजिंग विद द हेल्प ऑफ असाइनमेंट ऑपरेटर। अगेन दिस काइंड ऑफ स्टेटमेंट इज कंसिडर्ड एज असाइनमेंट स्टेटमेंट्स। नेक्स्ट वन कंडीशनल स्टेटमेंट्स, अगर प्रोग्राम्स को कंडीशनली एग्जीक्यूट करना है इफ़ यू वांट टू एग्जीक्यूटिंग ग्रुप ऑफ स्टेटमेंट्स बेस्ड ऑन कंडीशंस देन यू शुड यूज कंडीशनल स्टेटमेंट्स। कंडीशनल स्टेटमेंट्स के केस में कुछ प्रीडिफाइंड वर्ड्स अवेलेबल हैं लाइक कंडीशनल स्टेटमेंट कैन यू रिटन बाय यूजिंग इफ और लाइक एल्स इफ और समथिंग एल्स और समथिंग सो इज दीज ऑल आर कंसिडर्ड एज कंडीशनल स्टेटमेंट। अगर किसी भी स्टेटमेंट्स के अंदर पर्टिकुलर एंटिटी इन्वॉल्व होते हैं इस पर्टिकुलर स्टेटमेंट को कंसिडर करेंगे एज अ कंडीशनल स्टेटमेंट। सपोजेड इन अवर प्रोग्राम देयर आर 4 स्टेटमेंट्स आर अवेलेबल लाइक स्टेटमेंट 1 स्टेटमेंट 2 सिमिलरली स्टेटमेंट 3 स्टेटमेंट 4 वी वॉन्ट टू एग्जीक्यूट इन दीज स्टेटमेंट्स बेस्ड ऑन सम कंडीशंस मीन्स इस पर्टिकुलर केस में रिक्वायरमेंट्स क्या है एट ए टाइम या तो S1 या S2 को एग्जीक्यूट करना चाहूँगा या फिर S3 और S4 को एग्जीक्यूट करना चाहूँगा। देन इस केस में एग्जीक्यूशन के रिस्पेक्ट में प्रोवाइड क्या करें सम कंडीशन। जनरली अगर किसी भी प्रोग्राम के एग्जीक्यूशन के रिस्पेक्ट में बात करें डिफॉल्ट नेचर क्या रहता है इसका सिक्वेंशियल एग्जीक्यूशन मीन्स बाय डिफॉल्ट सारे के सारे स्टेटमेंट्स एग्जीक्यूट कैसे होते हैं इन सिक्वेंशियल नेचर। व्हाट इज मीन बाय सिक्वेंशियल मीन्स 1 by 1 सबसे पहले S1 को चांस मिलेगा देन S2 S3 S4 लाइक दैट 1 by 1 स्टेटमेंट बाय स्टेटमेंट इन डिफॉल्ट केस। अगर किसी पर्टिकुलर सिचुएशन में स्टेटमेंट्स को कंडीशंस के बेस पर अप्लाई करना है टू सॉल्विंग अवर प्रॉब्लम देन इस केस में अप्लाई क्या करेंगे सम कंडीशंस बाय यूजिंग कंडीशनल स्टेटमेंट लाइक वी आर प्रोवाइडिंग सम कंडीशन इन द फॉर्म ऑफ इफ हियर वी आर राइटिंग ओनली S1 S2 इनसाइड बॉडी ऑफ इफ। नेक्स्ट वन एल्स ब्लॉक हियर वी आर राइटिंग S3 S4 मीन्स इस केस में अगर कंडीशन ट्रू है टू पॉसिबल केस होंगे कंडीशन के रिस्पेक्ट में आइदर ट्रू
or false. अगर condition true है then chance provide होगा to the S1, S2. If condition is false, condition is false then chance provide होगा to the S3, S4. इस particular case में conditions के बेस पर या तो S1, S2 को chance provide हो रहा है या फिर S3 और S4 based on some condition. Therefore it is considered as conditional statements. Next one, looping statements or iterative statements. Suppose that throughout programs, अगर आपके पास कोई particular series है, particular series display कराना है कि 1, 2, 3, 4, 5 like that or up to n. अगर कोई भी repetitive statements execute करना, means some statements may execute repeatedly in our program. इस कई सारे ऐसे प्रोग्राम्स होंगे जिस केस में स्टेटमेंट्स को कंटिन्यूसली एग्जीक्यूट करने की रिक्वायरमेंट, सेम काइंड ऑफ स्टेटमेंट. अगर सिमिलर टाइप्स के स्टेटमेंट मल्टीपल टाइम्स एग्जीक्यूट करना देन यूज करेंगे लूपिंग स्टेटमेंट. फॉर एग्जांपल, इफ यू वांट टू डिस्प्लेइंग सम मैसेज 100 टाइम्स, देन 100 टाइम्स मैसेज को डिस्प्ले कराने के रिस्पेक्ट में यूज क्या करेंगे एवरी टाइम प्रिंट एफ. अगर सेम मैसेज मल्टीपल टाइम डिस्प्ले कराना है लाइक अ प्रिंट एफ हेलो, प्रिंट एफ हेलो, प्रिंट एफ हेलो. अगर हेलो मैसेज 100 टाइम डिस्प्ले कराना है प्रिंट एफ स्टेटमेंट रिपीट कितनी बार होगा 100 टाइम्स. और इसका अल्टरनेटिव भी क्या होगा भाई, यूजिंग लूप. मींस एक लूप यूज करो इस केस में, मे बी लूप्स के केस में 3 टाइप्स के लूप्स अवेलेबल है लाइक अ व्हाइल, डू व्हाइल एंड फॉर लूप. व्हाइल, डू व्हाइल एंड फॉर लूप, जैसे 3 टाइप्स के लूप्स अवेलेबल हैं. अगर किसी भी स्टेटमेंट्स में व्हाइल, डू व्हाइल या फॉर स्टेटमेंट अवेलेबल है तो इस पर्टिकुलर स्टेटमेंट को कंसीडर किया जाएगा जाए लूपिंग स्टेटमेंट्स. लॉजिकली इस लूप को मैनेज करें फ्रॉम 1 टू 100, देन इस लूप के प्लेसेस पे या इनसाइड बॉडी ऑफ लूप प्रोवाइड किया करो सम मैसेज लाइक अ प्रिंट एफ हेलो. इन दैट केस हेलो मैसेज डिस्प्ले कितनी बार होगा, लॉजिकली इस लूप को एग्जीक्यूट कराएंगे 100 टाइम्स. इस पर्टिकुलर स्टेटमेंट को चांस भी कितनी बार प्रोवाइड हो रहा है 100 टाइम्स. देयरफॉर इट इज कंसीडर्ड एज लूपिंग स्टेटमेंट और रिपीटेटिव स्टेटमेंट्स और इटरेटिव स्टेटमेंट्स. नेक्स्ट वन, फंक्शन कॉलिंग स्टेटमेंट. फंक्शन कॉलिंग स्टेटमेंट जनरली प्रोवाइड्स सम रेडीमेड सर्विसेज इन अवर प्रोग्राम्स. इस प्रोग्राम्स के रिस्पेक्ट में आपको किसी टाइप के ऑपरेशंस परफॉर्म करना देन ये ऑपरेशंस अवेलेबल किस फॉर्म इन द फॉर्म ऑफ सम प्रीडिफाइंड फंक्शन और मे बी इन द फॉर्म ऑफ यूजर डिफाइंड फंक्शंस. फॉर एग्जांपल, अगर किसी पर्टिकुलर सिचुएशन है किसी नंबर का स्क्वायर रूट कैलकुलेट करना, इन अवर प्रोग्राम वी वांट टू कैलकुलेटिंग स्क्वायर रूट ऑफ सम नंबर. स्क्वायर रूट कैलकुलेट करने के लिए या तो प्रोवाइड क्या करोगे स्टेटमेंट्स वन बाई वन लाइक दैट टू सॉल्विंग और कैलकुलेटिंग स्क्वायर रूट, और सी प्रोग्राम सी लाइब्रेरी के अंदर स्क्वायर रूट कैलकुलेट करने के लिए ऑलरेडी प्रीडिफाइंड फंक्शन अवेलेबल लाइक एस की आर टी प्रोवाइडिंग सम नंबर. इस केस में डायरेक्टली लॉजिक प्रोवाइड नहीं करेगी, इस केस में यूज कर रहे सम एग्जिस्टिंग लॉजिक विच इज अवेलेबल इन साइड दिस फंक्शन एज अ रेडीमेड ऑपरेशन. इन दैट केस इस डायरेक्टली इस केस में प्रोवाइड किया हुआ रियल टेस्ट टू. इस टाइप के स्टेटमेंट्स को कंसीडर करेंगे एज अ फंक्शन कॉलिंग स्टेटमेंट, सेम एज सी एल आर एस सी आर. सेम एज सी एल आर एस सी आर इज ऑल्सो कंसिडर्ड एज फंक्शन कॉलिंग स्टेटमेंट. मीन्स अगर प्रोग्राम्स के अंदर किसी भी टाइप के प्रीडिफाइन और यूजर डिफाइन को फंक्शन कॉल कर दें बाई यूजिंग फंक्शन नेम एलोंग विद आर्गुमेंट लिस्ट, इस पर्टिकुलर केस को नेम देंगे एज अ फंक्शन कॉलिंग स्टेटमेंट लाइक अ सी एल आर एस सी आर गेट सी एस प्रिंट एफ स्कैन एफ. इन सभी केस में कंसिडर क्या करें एज अ फंक्शन कॉलिंग स्टेटमेंट. लास्ट वन, कंट्रोल स्विचिंग स्टेटमेंट्स. Sometimes we have required or we want to send execution control from one place to another place in our programs. Suppose that programs can have different statements available like a statement 1, 2, 3, 4 like that. As we are discussing during conditional statements, all statements are executed one by one in sequential nature. But in particular case, if you want after executing S1, S1 के रिस्पेक्ट में अगर आपने कोई कंडीशन अप्लाई किया देन कंडीशंस के बेसिस पर ये कंट्रोल डायरेक्टली फॉरवर्ड करना टू द S4. जनरल नॉर्मल बिहेवियर के अकॉर्डिंग अगर S1 स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट करने के बाद नॉर्मली कंट्रोल कहाँ सेंड होगा ऑन द S2. इफ यू वांट टू सेंडिंग एग्जीक्यूशन कंट्रोल फ्रॉम वन प्लेस टू एन अदर प्लेस देन इस पर्टिकुलर सिचुएशन में यूज करेंगे
conditional statement. It is also possible in C. We can send execution control from one place to another place, or from one statement to another statement. Conditional control switching statements को represent करने के लिए use करेंगे either go to statement, maybe return statements, maybe break or something continue. इन particular statements का use करके execution control एक place से दूसरे place पर send करना possible. Here we are writing continue. Like that. इस तरह से C programs को complete करने के लिए different statements provide करें, different statements को आप identify करो based on given conventions. Like that. In next video we are writing some program. In next program we are writing any every type of statement only for understanding point of views.